खांसी एक आम बीमारी है जो किसी भी मौसम में आपको हो सकती है। यह लंग्स और गले में इन्फेक्शन भी इसका कारण हो सकता है। इससे बचाव के लिए आप घरेलू नुस्खा अपना सकते हैं। जैसे अदरक का 1 चम्मच रस लें और उसमें आधा चम्मच शहद मिला लें और इसे गुनगुने पानी के साथ रात को सोते समय यूज़ करें। खांसी के कारण होने वाले दर्द और जलन से भी आपको राहत मिलेगी। और अगर इसके बाद भी आपको लगातार खांसी आ रही है तो आप अपने डॉक्टर से ज़रूर मिलें। और ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए आयुर्वेदिक इन्फो को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।